सत श्री अकाल, तुसी देख रहे हो फास्ट वे अमृतसर खबरनामा। मैं देविका जैन, ते हुन सब तो पहला एक नज़र अज के बुलेटिन दी मुख खबरां वल। पंजाब सरकार पंजाब रोडवेज पनबस कॉन्ट्रैक्टर वर्कर यूनियन दी मंगा छेती तो छेती पूरियां करे, आख्या साबका मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया ने। नगर निगम के मेयर करमजीत सिंह रिंटू ने किया विकास कार्यों का शुभारंभ। साबका उप मुख्यमंत्री ओम प्रकाश सोनी ने अमृतसर बार एसोसिएशन के नवे बने प्रधान प्रदीप सैनी नु किया सम्मानित। उन खबरां विस्तार नाल। पंजाब सरकार पंजाब रोडवेज पनबस कॉन्ट्रैक्टर वर्कर यूनियन दियां मंगा छेती तो छेती मन्ने, ए विचार साबका मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया ने रोडवेज वर्कशॉप विखे हड़ताल ते बैठी पंजाब रोडवेज अते पनबस मुलाजमां नाल मुलाकात करन तो बाद सांझे कीते। इत्थे जिक्र हो गया कि पंजाब भर विच पंजाब रोडवेज अते पनबस दे मुलाजम अपनियां मंगां नूं लै के हड़ताल ते हन। सरदार मजीठिया ने आख्या कि श्रोमणी अकाली दल इन्हां मुलाजमां दे नाल है अते पंजाब सरकार ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਮੰਨੇ। ਪਨਬੱਸ, ਪੀਆਰਟੀਸੀ, ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ਼ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਕਰਮਚਾਰੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਡਰਾਈਵਰ ਵੀ ਹੈ, ਕੰਡਕਟਰ ਵੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਵੀ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਧਰਨਿਆਂ 'ਚ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਰਾਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਊਂਗਾ कि मौजूदा ट्रांसपोर्ट मंत्री लालजीत भुल्लर आप शामिल हुंदा रहा है, विश्वास दवाउंदा रहा है और पंजाब दी विधानसभा च इलेक्शन तो पहला भी विधानसभा दी इलेक्शन तो पहला और पंजाब दी विधानसभा च 30 जून 2022 च मुख्यमंत्री भगवंत मान ने वायदा किया सी कि जो पिछलियां सरकारां कच्चे मुलाजमां नूं पक्का नहीं किया सी उन्हां नूं इन्हां दी सरकार भगवंत मान केजरीवाल उन्हूं पक्के करांगे, मगर अज असलीयत की है कि जेड़े 7800 मुलाजम ने कोई यही ने ना जी टोटल ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਕੇ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਆ ਚਿੱਠੀ ਕੱਢਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਚਿੱਠੀ ਦੀ ਤਰੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਪੀ ਸੈਂਡ ਕਰ ਦੂੰਗਾ। ਇਹ ਹਲੇ ਟ੍ਰੇਲਰ ਹੈ, ਟ੍ਰੇਲਰ ਕਿਹੜਾ ਹਲੇ ਕਹਿੰਦੇ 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 ਨਾ ਫਿਲਮ ਬਾਕੀ ਆ, ਹਲੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਰਟੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਆ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ। ਇਹ ਵਿਆਹ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ 'ਚ ਪਹਿਲਾ ਰਗੜਾ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਚਾੜਤਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵਿਆਹ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ, ਔਰ ਕੀ ਰਗੜਾ ਚਾੜਿਆ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੱਕੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਪੱਕੇ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਸੀ, 302 PRTC ਦੇ, 132 ਪਨਬੱਸ ਦੇ, 170 ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਵਿਦਆਊਟ ਨੋਟਿਸ ਬਗੈਰ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਤੋਂ ਕੱਢਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਬਲੈਕਲਿਸਟ ਕਰਤਾ ਗਿਆ। ਬਲੈਕਲਿਸਟ ਪਤਾ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲਿਸਟ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਸੀ ਮਾੜੇ ਸਮਿਆਂ 'ਚ NRI ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਬਲੈਕਲਿਸਟ ਮੋੜ ਦਿਓ, ਇਹ ਬਲੈਕਲਿਸਟ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ। ਕੇਂਦਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਖਤਮ ਕਰਤੀ, ਮਗਰ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਾਗੂ ਕਰਤੀ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਠੋਕ ਕੇ ਖਲੋਤੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ, ਆਪਣਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰੋ ਔਰ ਜੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਧਰਨੇ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੋ। ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੇ ਮੇਅਰ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਿੰਟੂ ਨੇ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 13 ਦੇ ਲਕਸ਼ਮੀ ਵਿਹਾਰ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਇੱਥੇ ਸੜਕਾਂ ਅਤੇ ਗਲੀਆਂ ਦੀ ਮੁੜ ਉਸਾਰੀ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ। ਮੇਅਰ ਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਿੰਟੂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਵਾਰਡ ਵਿੱਚ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਕਾਰਜ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਹਨ। ਕੌਂਸਲਰ ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਸ਼ਰਮਾ ਅਤੇ ਰਿਤੇਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ ਸਮੇਤ ਕਈ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਸਨ।
ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 13 ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੌਂਸਲਰ ਸਰਪੰਚ ਸ਼ਰਮਾ ਤੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਲਖਮੀ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਲੰਗਰ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਇਹ ਵਾਰਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬੜੀ ਪਛੜੀ ਵਾਰਡ ਸੀ, ਸਾਰਾ ਹੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਨਵਾਂ ਏਰੀਆ ਸੀ, ਨਵੀਆਂ ਕਲੋਨੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਸੀ। ਟੋਟਲ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ 90% ਏਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਕੱਚਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਵਰੇਜ ਪਾ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਪਾਣੀ ਪਵਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਟਰੀਟ ਲਾਈਟ ਟੋਟਲ ਅਸੀਂ ਲਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਰਿਪਲੇਸ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਔਰ ਕੁਛ ਸੜਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਚਾਲੂ ਕਰਤੀਆਂ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਗਭਗ ਅੱਧੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੈਟ ਮਿਕਸ ਵੀ ਪੈ ਚੁੱਕਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਇਹੀ ਇਲਾਕਾ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਵਾਇਆ ਕਿ ਟੋਟਲ 100% ਅਸੀਂ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਕੰਮ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 13 ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੇ ਇਲਾਕੇ ਲਕਸ਼ਮੀ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਸੜਕਾਂ ਬਣਨ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਛੇਤੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਹੀ ਏਰੀਆ 100% ਸੀਵਰੇਜ, 100% ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਔਰ ਸੜਕਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸਾਬਕਾ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸੋਨੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਬਾਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਨਵ ਨਿਯੁਕਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪ੍ਰਦੀਪ ਸੈਣੀ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ। ਸਾਬਕਾ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਕੁਮਾਰ, ਕੌਂਸਲਰ ਵਿਕਾਸ ਸੋਨੀ, ਰਾਘਵ ਸੋਨੀ ਸਮੇਤ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਕਈ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਪ੍ਰਦੀਪ ਸੈਣੀ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣੇ ਨੇ ਬਾਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ, ਮੈਂ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੰਦਾ ਸੈਣੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ। ਸੋ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੇਸ ਕੋਈ ਭੇਜਦੇ ਹਾਂ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦੇ, ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰ ਦਈਏ, ਇਹ ਫਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰਟ 'ਚੋਂ ਇਨਸਾਫ ਦਿਵਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਐਡਵੋਕੇਟ ਵੀ ਨੇ, ਇਹ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਦੁਬਾਰਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ। ਪ੍ਰਦੀਪ ਸੈਣੀ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬਾਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਜੇਜੇ ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਲੋਕ ਮੰਨਦੇ ਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਔਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਸੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਚੰਗੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਪੁਲਿਸ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਸੜਕਾਂ ਅਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇਤਰਤੀਬ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰੋਂਗ ਸਾਈਡ ਪਾਰਕ ਕੀਤੇ ਗਏ ਵਾਹਨਾਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦਿਆਂ DCP ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪੰਡਾਲ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਪੁਲਿਸ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਸੜਕਾਂ ਅਤੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨਜਾਇਜ਼ ਕਬਜ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਹਟਾਉਣ ਲਈ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹ ਰੋਂਗ ਸਾਈਡ ਪਾਰਕਿੰਗ ਨਾ ਕਰਨ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੇਗੀ। ਦੇਖੋ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਪਬਲਿਕ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਾਹਰੋਂ ਲੋਕ ਵੀ ਕਰੀਬ ਕੋਈ 1-1.25 ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੁਰਗਿਆਣਾ ਮੰਦਰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਲ, ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਦੀ ਪਬਲਿਕ ਆ, ਸੰਗਤ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਲੋਕ ਆਉਣ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਅਸਰ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਰੀਬ 225-250 ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਔਫਿਸਰ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਦਿਨ ਰਾਤ। ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਇਹ ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ, ਗੱਡੀਆਂ ਆਪਣੀ ਦੁਕਾਨ ਮੂਹਰੇ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਈਵਨ ਕਿ ਰੇਹੜੀਆਂ ਵੀ ਲਵਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਪੈਸੇ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਬੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਜਿਹਦਾ ਕਰਕੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਇਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੇਹੜੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤੀ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਰਾਮਬਾਗ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਉਰੇ ਹਾਲ ਗੇਟ ਤੱਕ ਪੂਰਾ ਰੋਡ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਬਾਕੀ ਰੋਡ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਹਿਲੇ ਆ ਵੀ ਉੱਥੇ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਉੱਥੇ ਦੇ ਕੌਂਸਲਰ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨਾਲ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ, ਰੇਹੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕਰਕੇ ਸੂਟੇਬਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟ ਲੱਭ ਕੇ ਜਗ੍ਹਾ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਪਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਫਰੰਟ ਖਾਲੀ ਰੱਖਣਗੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਗਾਹਕ ਆਊਗਾ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਖੜੀ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਸਮਾਨ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਨਾਲ ਹੀ, ਆਪਣੇ ਵਰਕਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਵਹੀਕਲ ਆ ਉਹ ਲਵਾ ਕੇ ਹੀ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨੱਪ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਦੂਰ ਜਿੱਥੇ ਪਾਰਕਿੰਗ ਆ ਉੱਥੇ ਲਾ ਕੇ ਆਉਣ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਗਾਹਕ ਵਗੈਰਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਲਵਾ ਕੇ ਨਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਚੱਲੀ ਜਾਵੇ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆ ਰਹੇ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਮਾੜਾ ਅਸਰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਰਲ ਕੇ ਹੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਵਿਵਸਥਾ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਰੋਂਗ ਸਾਈਡ ਪਾਰਕਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ
अमृतसर पुलिस वालों कार्रवाई की जा रही है। उस इस बारे डी सी पी साहब परमिंदर सिंह पंडाल होर आख रहे हैं कि जिते पुलिस शहर के नगर निगम के सहयोग के नाल नजायज़ कब्जे और रोंग साइड पार्किंग खिलाफ कार्रवाई कर रही है, उत्ते ही शहर के लोग इस बारे जागरूक होन और ट्रैफिक को सही तरीके चलान और थां थां उत्ते रोंग साइड पार्किंग ना कर। उन्होंने आख्या कि इस मुहिम के तहत जिते कार्रवाई की जा रही है, उन्होंने एक बार फिर लोगों ने अपील की है कि वह रोंग साइड पार्किंग ना कर, नहीं तो पुलिस इस मुहिम के तहत और कड़ी कार्रवाई करेगी। कैमरामैन राजना संदीप सियाल, फर्स्ट न्यूज़ अमृतसर। श्री गुरु रामदास लोक भलाई सोसायटी वालों गुरमत समागम इंडस्ट्रियल एस्टेट नेड़े गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी विखे आयोजित किया गया। मुख सेवादार सुरेंद्र सिंह अरोड़ा वीर जी की अगुवाई हेठ हुए समागम दौरान कीर्तन किया गया। श्रीमती डॉली सरबजीत सिंह, अमरजीत सिंह पसरीचा, बलवंत सिंह, सुरेंद्र सिंह समेत कई लोग मौजूद सन। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंद पे, तू मेरा प्राता, मेरा बंद पे, तू मेरा प्राता, तू मेरा मुख्यमंत्री ओम प्रकाश सोनी ने वार्ड नंबर 48 विखे पार्टी के दफ्तर की शुरुआत की थी। इस मौके पर साबका चेयरमैन जुगल किशोर शर्मा, कौंसलर विकास सोनी, अजय ठाकुर, भगत मोहन लाल, राणा पवन कुमार, दिलप्रीत सिंह समेत कई लोग मौजूद सन। आज जी ने इतने लोगों की सेवा वास्ते, कांग्रेस पार्टी की सेवा वास्ते दफ्तर खोले, अज की अज ओपनिंग की है। सो ये साड़ा तगड़ा वर्कर साथी आ। सो इस इलाके की वार्ड जी सी खाली सी, सो ये वार्ड की सारी जिम्मेवारी कांग्रेस पार्टी वालों दिती है। सो मैनू पूरी आस है कि अगे बड़ी सेवा कर रहा, सो इस वार्ड की पूरी सेवा करेगा। सो मैं अज सारे वर्कर साथी इतने आए ने, सैकड़िया की गिनती इकट्ठे हुए ने, सो ये सारे तगड़े ने। अमृतसर शहर विच टूरिस्ट बहुत ज़्यादा तादाद विच वेखण नूं मिल रहे, क्योंकि यह शहर धार्मिक स्थानां नाल भरिया होया है। बाहरों आए टूरिस्ट संगत के रूप में श्री दरबार साहब, श्री दुर्गियाना मंदिर और श्री राम तीर्थ के दर्शनों नूं जरूर जाते हैं और इन थावां ते ही धार्मिक रश वेखण नूं मिलता है। साडियां टीम्स शहर के वख-वख पॉइंट्स नूं कवर करदियां हन, जो कि टूरिस्ट के अट्रैक्शन का कारण हन। इसे लड़ी विच साडी टीम ने श्री दुर्गियाना मंदिर आई संगतां नूं कवर किया अते साड़ी टीम नाल गल करदिया संगत ने अपने विचार सांझे कीते। श्री दुर्गियाना मंदिर दे कॉम्पलैक्स विच कई धार्मिक स्थान बने हुए हैं, जिन्हां दे दर्शन करके संगतां अपने आप नूं खुशकिस्मत समझदियां हन। वेखण विच आया कि दूरों दूरों पूरे विश्वास नाल लोग दर्शनां नूं आउंदे हन अते पूजा पाठ दे नाल हाथ जोड़ के बेनती करदे हन कि उन्हां दे विश्वास खरे उतरन। असीं वी उम्मीद करदे हां कि दुनिया दे हर कोने तों श्री अमृतसर साहिब विच आईयां संगतां धार्मिक स्थानां दे दर्शन करन
अते ओना दिया मनोकामनावां पूरियां होन। जी हम मुंबई से आए हैं और ये हमारा पहली बार है जब हम पंजाब आए हैं और स्पेशली अमृतसर। ये हमारे लिस्ट में काफ़ी सालों से हैं बट फाइनली बाबा जी ने हमें यहाँ बुलाया तो कल हमारे वहाँ दर्शन हुए बहुत अच्छी तरीके से। रात को हमने पूरा प्रोसेशन देखा कि कैसे ग्रंथ साहब जी को लेकर जाते हैं और वो पूरा प्रोसेशन बहुत मज़ा आया देखने में। और वो जो फीलिंग है, जो वो फीलिंग है, हम वो वर्ड्स में एक्सप्रेस नहीं कर सकते क्योंकि उसे फील की जा सकती है। जब आप वहाँ होते हो वहाँ की जो एनर्जीज़ है वो ऐसे लगती है पूरी आप में सिंक इन हो रही है, तो वो एक बहुत ही अलग फीलिंग है। और आज जो है हम यहाँ दुर्गियाना टेम्पल में आए हुए हैं और यहाँ पर हमने बहुत कुछ देखा आसपास। फिर हम हनुमान जी के मंदिर भी गए और वहाँ पे हमने एक पेड़ देखा जो काफ़ी सालों से यहाँ पर अभी तक है, जहाँ पे लवकुश जी ने जो है हनुमान जी को बांध कर रखा था। तो वो सब कुछ देखकर हम इमेजिनेशन में चले गए कि कैसे हनुमान जी को बांधा होगा लवकुश जी ने और कैसे उस पेड़ ने भी उन्हें पकड़ा है। तो वो सारी चीज़ें हम इमेजिन कर रहे थे और वो सब कुछ इमेजिन करने में हमें बहुत अच्छा लगा। वधिया माहौल है, वधिया मौसम है और इस वधिया माहौल दे विच लोग वध चढ़ के आते पे ने श्री दुर्गियाना तीर्थ। अमृतसर आने वाले श्रद्धालु जोड़े है जिन्हिया भी संगत इतने आ रही ने वो तो वह चढ़ के मत्था टेकन आ रहे हैं दरबार साहब वास्ते भी और नाल ही जिम्मे तुम्हें सुनिया कि श्री दुर्गियाना तीर्थ वास्ते भी वधिया लगता है और चंगा लगता है कि प्रशासन वालों पूरी तरीके सिक्योरिटी का इंतजाम हर पास किया जाता है ताकि टूरिस्ट जोड़े आते हैं उन्होंने कोई नुकसान ना हो। संगत इदा आदि रहन दरबार भरे रहन और सारे रब का भगवान का आशीर्वाद इदा ही मिलता रहे। कैमरा परसन नरेश नाल जेपी सिंह फास्ट न्यूज़ अमृतसर। फास्ट वे दा फिल्मी चैनल नंबर 240 ते, फास्ट वे मूवी चैनल नंबर 241 ते, फास्ट वे मेट्रो चैनल नंबर 242 ते, फास्ट वे म्यूजिक चैनल नंबर 243 ते, गुरुद्वारा श्रीदास साहिब तो सीधा प्रसारण चैनल नंबर 556, श्री दुर्गियाना तीरथ तो सीधा प्रसारण चैनल नंबर 563 ते कीता जा रहा है। मंदिर लाल भवन मॉडल टाउन विखे सवेरे सीधा प्रसारण चैनल नंबर 241 अते शाम नूं सीधा प्रसारण चैनल नंबर 242 ते कीता जांदा है। फास्ट वे दे लोकल चैनल ते एडवर्टीजमेंट देने लई फोन नंबर 700-930-8833 ते संपर्क कीता जा सकता है। शहर विच दिन ब दिन वध रही ट्रैफिक समस्या कारण लोगों नूं काफ़ी परेशानी का सामना करना पै रहा है। साडी फास्ट वे न्यूज़ टीम नाल गलबात करदिआं लोगों ने मंग कीती कि सड़क उपर गलत तरीके नाल लगन वालियां गड्डियां दी ट्रैफिक पुलिस प्रशासन मुड़ तो टोह शुरू करे ता जो रोजाना सड़कां ते लगन वाले जाम तो शहर वासियां नूं निजात मिल सके अते किसे भी दिक्कत अते परेशानी दा सामना ना करना पवे। तुसीं आप ही वेख लिओ हो, तुहाडे कैमरा घुमा के वेख लो, इत्थे तुहानूं जींदा जागदा सबूत मिल जाएगा ट्रैफिक समस्या दा। लोगों के लवारस कारां लवारस आटो लवारस मोटरसाइकिल बाइक सब कुछ लवारस ही लगा। घाट एक तो पब्लिक की अवेयरनैस जो चोरी होंगी है तो उदों प्रशासन जिम्मेवार, तो हूँ जो लगता है तो उस भी प्रशासन जिम्मेवार। तो जे हूँ जो प्रशासन की गल करिए तो प्रशासन की ड्यूटी बनती है, तो आम नागरिक होने के नाते साडी ड्यूटी बनती है, तो दोनों ही गलत है। आप पार्किंग बनिया हुई है, पार्किंग क्यों नहीं बनी हुई है? तो इर्द गिर्द ही कम से कम दो तो तीन पार्किंग है, कार पार्किंग भी हैगी, बाइक की पार्किंग भी हैगी है, तो वो पार्किंग दिलानी चाहिए है। अभी 10-20 रुपये बचाने की खातर 20 लाख रुपये का नुकसान करा लेंगे, बाद चो कहने मतलब ये प्रशासन की नाकामी है जी। मुड़ के एडिया व्डिया खबर छपदिया ने गड्डिया चुकना चाहिए, गड्डिया लोगों जो फाइन पेगा अगर आएगी आपे पार्किंग ला के आएंगे और 900 रुपये भरया चंगा, एक ही 900 भरेंगे अगर भी 30 रुपये भर के पार्किंग ला के आएंगे। दिक्कत सर ट्रैफिक अवरुद्ध हो जाना, ट्रैफिक जाम हो जाना, सारा शहर जाम हो पाया, तो वेखते ही हो तो जगह जगह जाते हो, अभी फीडबैक करते हैं। कोई सड़क यहोजी नहीं मिलती कि अं आराम अपनी स्पीड चला सकी है, 5 मिनट का रस्ता 15-15 मिनट अद्धा अद्धा घंटे के कवर हो रहा। गुरु नगरी श्री अमृतसर साहब के जी ट्रैफिक की समस्या आए दिन वही जा रही है जो कि हले तक हल होने का नाम नहीं लै रही। घाट कितने रह जाती है, लोगों का एको ही आखना है कि जिते प्रशासन जिम्मेवार है उत्थे लोग भी गलतियां करते हैं कि अपनी लखां की गड्डी अपनी
जी है लवार साल के सड़कों उत्ते ला देंगे ने पार्किंग नहीं लाते बाद गड्डी चुकी जाए तो प्रशासन को जिम्मेवार ठहराते हैं। लोगों की जिते अवेयरनेस की घाट है उत्थे प्रशासन भी अनदेखा ना करे। प्रशासन जिस तरह गड्डिया की टो करता सहला उस तरह कितने टो का सिस्टम शुरू हो जाए तो लोगों को कितने अकल आ जाएगी तो अपन गड्डिया सही तरीके सही तीवना अपन लगाएंगे तो ही लोगों का जो मसला ट्रैफिक से जो रश हों तो घट सकता। तो हूँ देखना होगा साड़ी इस खबर तो बाद प्रशासन और लोग किन्ने के जागरूक होंगे ने। कैमरामैन रमन कुमार के सुशील शर्मा फास्ट न्यूज़ अमृतसर। सब डिवीजन पुलिस सांझ केंद्र दखनी के इंचार्ज SI तरजिंदर कौर वालों गुरु गोबिंद सिंह नगर गिलवाली गेट अमृतसर के निवासियों से औरतों नाल औरतों की सुरक्षा और उन्होंने सुरक्षित माहौल प्रदान करने औरतों के जिनसी शोषण एक्ट 2013 लई जागरूकता प्रोग्राम का आयोजन किया गया जिस विच औरतों विरुद्ध हिंसा और वितकरे के सारे रूपों को खत्म करन बारे जागरूकता औरतों की सुरक्षा और सर्वपक्षी विकास औरतों के शक्तिकरण यकीनी बनाने लिए जागरूक और प्रेरित किया गया। इस तो इलावा हैल्प डेस्क 112 और 181 बारे भी दसया गया। इस मौके पर गुरु गोबिंद नगर के प्रधान सांझ केंद्र के मेजर सिंह ने भी विचार साझे किए। ASI जगदीश सिंह पुलिस महिला मित्र की सिपाही कमलजीत कौर संदीप कौर समेत कई लोग मौजूद सन। ਇਹ ਸਾਂਝ ਕੇਂਦਰ ਸਾਊਥ ਵੱਲੋਂ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ 112 ਔਰ 181 ਵੱਲੋਂ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਲੇਡੀਜ਼ ਦੇ ਹੱਕਾਂ ਬਾਰੇ ਔਰ ਲੇਡੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਅਤਿਆਚਾਰ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਹੈਲਪਲਾਈਨਸ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਲਾਂਚ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ 112 ਔਰ 181 ਔਰਤਾਂ ਔਰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਟੱਚ ਬੈਡ ਟੱਚ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ। ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਅਤਿਆਚਾਰ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਲਪ ਵਾਸਤੇ ਤੁਰੰਤ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇਗੀ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਲਾਹੇਵੰਦ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਆਮ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੀਸਾ ਕੱਟਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰਾ ਵੀ ਪਰਸੋਂ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਵੈਸੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਫੋਨ ਕਰੋ ਚਲੋ PCR ਆ ਕੇ ਘੇਰ ਸਕਦੀ ਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਚੋਰੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਰ ਵੀ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲੋਕ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੇਕਿਨ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ। ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਲੋਕ ਕੰਮ 'ਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਲੇਕਿਨ ਕੁਝ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਇੰਨਾ ਕਮਾਕਾਰਾਂ ਕਾਰਨ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਵੀ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੌਲ ਰੋਡ ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਕਿ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕੱਪੜੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਚੁਣੌਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਾਕੀ ਦਿਨ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਪਰ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਸ਼ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸੜਕ ਉੱਪਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਥਾਂ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ। ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਰੇੜੀਆਂ ਅਤੇ ਫੜੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲ ਰੋਡ ਦੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲੱਗਣਾ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਸੜਕ ਉੱਪਰ ਲੰਘਣ ਵਾਲੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਸ ਰੋਡ ਨੂੰ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਵਿੱਚ ਲਿਆਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਰੋਡ 'ਤੇ ਇੱਕ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਸਥਾ ਵੀ ਬਣੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਕਾਨਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹਨ ਅਤੇ ਸਮਾਨ ਵੇਚਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਸਮਾਨ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਦਾ ਟਰੱਸਟ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕੰਪਲੈਕਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਮਾਨ ਵੇਚਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਕੋਈ ਚਾਰਜ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਰਾਹੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉੱਪਰ ਰੀਲੋਕੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਇਹ ਲੋਕ ਆਪਣਾ ਕੰਮਕਾਰ ਕਰ ਸਕਣ ਅਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਵੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਚੱਲ ਸਕੇ। ਸੰਡੇ ਦਾ ਦਿਨ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਫ੍ਰੀ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਫ੍ਰੀ ਦਿਨ ਉਹ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਨਿਕਲਦੇ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਖਾਲਿਆ ਮਾਲ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਰੋਡ ਸਾਈਡ ਮਾਰਕੀਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਾਫੀ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲੱਗਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਦਿਨ ਪਰ ਦਿਨ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਰਦੀਆਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਉੱਦਾਂ ਇੱਥੇ ਸਮਾਨ ਵੱਧਦਾ ਪਿਆ ਔਰ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਗਾਹਕ ਵੱਧਦਾ ਪਿਆ। ਮੇਨ ਰੋਡ ਹੈ, ਮੇਨ ਮਾਲ ਰੋਡ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਇੰਨਾ ਕੰਜਸਟਿਡ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਮਾਰਕੀਟ ਕਰਕੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੁਕਣ ਨਾਲ ਝਗੜੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਔਰ ਹਾਦਸੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੇਖਿਆ ਇਸ ਵੱਲ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੀਲੋਕੇਟ ਕਰਨ ਔਰ ਰੀਲੋਕੇਟ ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਰਨ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਕਮਾਈ ਵੀ ਕਰ ਸਕਣ ਔਰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਵੀ ਨਾ ਆਵੇ। ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਅਜੇ ਨਾਲ JP ਸਿੰਘ ਫਾਸਟ ਨਿਊਜ਼ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ। ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਕੂਲ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਤਹਿਤ ਆਯੋਜਿਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਟੈਨਿਸ ਮੁਕਾਬਲੇ। ਇਹ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਖਬਰਾਂ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਫ
फनलैंड। अपने बच्चों को नेचर का अनुभव और राइड्स का फन दीजिए। आइए कंपनी बाग में सबके मनपसंद फनलैंड में और मजे लीजिए बेशुमार राइड्स, बोटिंग, रेस्टोरेंट, हॉर्स राइडिंग, आर्टिफिशियल जू, डांस और बहुत सारी एक्साइटिंग एक्टिविटीज का। एंट्री सिर्फ 5 रुपए से शुरू। Funland in your city, unlimited fun. तुझे देखा हुआ पागल पागल तुम्हारी बॉडी जैसे पारल पारल पास आ जाने जा बन मेरी यामाहा लम्बी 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 है द थ्रॉटल लेट मी मेक यू मूव ब्रेक तो बाद एक बार फिर तुहाडा स्वागत है। जिला स्कूल खेड़ा डीईओ जुगराज सिंह रंधावा और डिप्टी डीईओ बलराज सिंह की अगवाई हेठ कराई जा रही हैं। वक् वक् जिलों तो आए खिडारी वक् वक् मुकाबलों में भाग ले रहे हैं। 18-19 दिसंबर को लड़कियों के लॉन टेनिस मुकाबले हो रहे हैं और 20-22 दिसंबर को लड़कियों के लॉन टेनिस मुकाबले होंगे। डीएम स्पोर्ट्स डॉक्टर कुलजिंदर सिंह मल्ली भी मौजूद सन। ठीक है जी, अमृतसर जिले के लॉन टेनिस दी गेम्स हो रही ने जिद तकरीबन 18 जिले जो पार्टीसपेट कर रहे हैं। सवेरे टाइम डीओ साहब की रहमानी हेठ जुगराज सिंह जी डीओ ने उन्होंने शुरुआत की है नाल डॉक्टर कुलजिंदर सिंह मल्ली जिहड़े ने एज ए स्पोर्ट्स डीएम ने वो बड़ी बड़े ही वधिया तरीके दे नाल सारा जिहड़ा ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। किसी नूं किसी भी तरह की कोई मुश्किल नहीं आ रही। तकरीबन 100 के करीब जिहड़ा लॉन टेनिस का प्लेयर जिहड़ा पार्टीसपेट कर रहा है। श्री गुरु नानक सेवा सोसायटी वालों फ्री मेडिकल कैंप साबका SHO संजीव कुमार की अगुवाई हेठ गुरद्वारा साहब टंडन नगर विखे लगाया गया। माहिर डॉक्टरों ने रोगियों का चैकअप किया। वड्डी गिनती विच लोगों ने भाग लेके कैंप का लाभ लिया। लोगों फ्री दवाइया भी वंडिया गई। रजनीश शर्मा, भारत भूषण, धीरज काकड़िया, योगराज भी मौजूद सन। श्री गुरु नानक सेवा सोसायटी वालों साहबजादियों के शहीदी दिवस के संबंध समर्पित मेडिकल कैंप लगाया गया और ये भी नाल ही तुहाडे राही मैसेज दिता जाता है कि जिहड़ियां तुहानूं दवाइया दे रहे हैं जो तुहानूं दवाइया तो बगैर फर्क पै जाए वधिया गल है। नहीं जे दवाइया ना पैंदा जे तुहानूं दवाइया अगां भी लोड़ पैन तो तुसीं अगे साडे कोल दवाइया लै सकदे हो। आजादी के 75वें अमृत महोत्सव के संबंध में महर्षि दयानंद धाम बाजार हंसलीवाला विखे समर्पण समागम प्रधान ओम प्रकाश आर्य की अगुवाई में करवाया गया। स्वामी आर्यवेश, स्वामी विजयानंद, नवीन आर्य, इंद्रपाल आर्य, जवाहरलाल मेहरा, मुरारी लाल, बालकृष्ण शर्मा, सुलोचना शर्मा समेत वड्डी गिनती विच लोग मौजूद सन। समागम दौरान शहीदा ते आजादी गुलाटिया नू श्रद्धा दे फुल पेंट करते गए। महोत्सव को मनाने की जो असल अधिकारी हैं जिन बलिदानियों ने बलिदान देकर इस देश को आज़ाद कराया और हम सबको उन्नति का मौका दिया उसके प्रेरणा से तो महर्षि दयानंद जी को याद करते हुए, स्वामी श्रद्धानंद जी को याद करते हुए, लाला लाजपत राय जी को याद करते हुए, राम प्रसाद बिस्मिल जी को याद करते हुए आज हम उन सब शहीदों को नमन करते हैं। स्वर्णकार संघ पंजाब की मीटिंग प्रधान यशपाल चौहान की अगुवाई हेठ आयोजित की गई। इस मौके पर रवि कांत चेयरमैन, पंकज चौहान सीनियर वाइस चेयरमैन, मनोज भंडारी सीनियर मीत प्रधान, राजन खन्ना वाइस चेयरमैन, करण सहदेव मीत प्रधान और मोंटू जोड़ा सकत्तर चुने गए। इस मीटिंग दौरान कौमी प्रधान बहादुर सिंह वर्मा, साबका विधायक हरजिंदर सिंह ठेकेदार, मीत प्रधान, मोहित टल उचेचे तौर पर मौजूद सन। हम पंजाब स्वर्णकार संघ जो इतनी संख्या में हमारे हर जिले से पधारे हैं
उनका शपथ ग्रहण समारोह है और हमारी ये एकता प्रत्येक पार्टी से प्रत्येक सरकार से हमारी मांग है कि हमारी जो मुश्किलें हैं वो दूर करी जाए, क्योंकि स्वर्णकार भाईचारे बहुत मुश्किलों का सामना जोड़ा है वो करना पै रहा है। इस करके इन्होंने जी कमेटी बनाई है पंजाब लैवल की एक बहुत वही इन्हों की अगवाई करेगी। पंजाब के स्वर्णकारा की भलाई हित काम करने वास्ते जनरल हाउस ने आग्या दी और अज उसका ही एक हिस्सा है कि स्वर्णकार संघ पंजाब की जो एग्जैक्टिव बॉडी की टीम है अज अनाउंस कर जा रहे हैं। अज का जोड़ा प्रोग्राम है जोड़े साढ़े पंजाब के प्रधान यशपाल चौहान जी है स्वर्णकार संघ पंजाब के उन्होंने अज अपनी जी पंजाब की बॉडी अनाउंस करने वास्ते अमृतसर आर आर वी होटल तय की है। अज उन्होंने जोड़ा प्रोग्राम है जोड़ा बॉडी अनाउंस करनी है पंजाब। श्री श्री 1008 महामंडलेश्वर स्वामी अश्नील जी महाराज की अगुवाई हेठ मंदिर श्री राम बालाजी धाम विखे खूनदान कैंप लगाया गया। वड्डी गिनती विच लोगों ने खूनदान किया। प्रधान रमेश शर्मा, अरुण उप्पल, दीपक शर्मा, राहुल शर्मा, दर्शन सिंह समेत कई लोग मौजूद सन। अटारी अधीन आंदे पिंड पंडोरी वड़ैच के नौजवान रतन सिंह ने नशा के खिलाफ धरना लगाया। उसने आख्या कि उसके पिंड विच नशा तस्करी का काम जोरां शोरां नाल चल रहा है, जिसके चलदे उस सड़क से बैठ के रोस प्रदर्शन कर रहा है। इस मौके पर पुलिस ने पहुंच के मंग पत्र लिया। ASA जुगल किशोर ने दसिया कि पिंड विच छापेमारी की जाएगी और दोषियों को काबू किया जाएगा। मैं पिंड पंडोरी हलका अटारी रतन सिंह बेनती रखता हाँ कि मेरे पिंड विच नशा बहुत ज़्यादा विक रहा है, उसनू पाउन लई मैं पुलिस प्रशासन तो कह नहीं सकता। मैं अपने पिंड वासी अगे बेनती करता हाँ भी तुम अपने पिंड चो नशा बंद करवाने लई कोई ठोस कदम चुकया जाए। मसला सर यह भी रतन सिंह आ सन ऑफ परमजीत सिंह ये पहले नशा करने दस दी तो हूँ यह कहता कि मैं नशा छड़ना चाहना हाँ, मैनू लोग नहीं नशा छड़ना छड़न देंगे। इस संबंध च इन्हें धरना दिता जी तो अभी अज उ अपना मंग पत्र दिता सानू। ऑल इंडिया शेड्यूल कास्ट फैडरेशन वालों तरसेम सिंह ऑल इंडिया शेड्यूल कास्ट फैडरेशन का चेयरमैन नियुक्त किया गया। इस मौके ऑल इंडिया फैडरेशन के कौमी प्रधान जगदीश कुमार जग्गू वालों तरसेम सिंह सिरोपा दे के पार्टी विच शामिल किया गया। इस मौके पर आख्या गया कि संस्था गरीब लोगों की मदद लई काम करती है अते किसी नूं भी अगर कोई मुश्किल आउंदी है तो वह संस्था नाल संपर्क कर सकता है। अज ही ऑल इंडिया शेड्यूल कास्ट फैडरेशन वालों उन्होंने अमृतसर जिले का चेयरमैन ला रहे हैं तो उन्होंने नाल सुखदेव सिंह जी मिठू प्रधान जी उन्होंने ही वाइस चेयरमैन अमृतसर जिले का बना रहे हैं। नशा विरोधी समाज निर्माण संस्था के चेयरमैन बाल कृष्ण शर्मा ने लोड़वंदा विच सब्जियां वंडियां अते हर लोड़ींदा सहयोग देने का भरोसा दिता। ਅਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਮਿਲੀ ਹੈ ਕਿ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸੋ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਦਾ ਔਰ ਉਨੀ ਸੇਵਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਤੋ ਹਰ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਮੈਂ 34 ਨੰਬਰ ਪਿੱਲਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 15 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਸਬਜ਼ੀ ਵੰਡ ਰਿਹਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਹਨੂੰਮਾਨ ਚਾਲੀਸਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਦੁਰਗਿਆਨਾ ਤੀਰਥ ਦੇ ਸ਼੍ਰੀ ਲਕਸ਼ਮੀ ਨਾਰਾਇਣ ਮੰਦਿਰ ਵਿਖੇ ਹਨੂੰਮਾਨ ਚਾਲੀਸਾ ਦੇ ਪਾਠ ਕੀਤੇ ਗਏ ਅਤੇ ਮਾਸਟਰ ਨੂਰ ਅਤੇ ਸੰਜੇ ਸਾਵਰੀਆ ਨੇ ਸੰਕੀਰਤਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਰਾਕੇਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ, ਅੰਸ਼ੁਲ ਵਾਹੀ, सूरज बाबर, विजयंत खन्ना समेत कई लोग मौजूद सन। मुस्तफाबाद तो क्रिसमस के मौके से शोभा यात्रा कढ़ी गई। इस मौके से यीशु महाराज का गुणगान करदिया वड्डी गिनती विच लोगों ने इस शोभा यात्रा विच हिस्सा लिया। इस मौके से पास्टर विक्रम तेजा, पास्टर सीमा अते दलबीर चंद भी मौजूद सन। आज दे शुभ दिहाड़े दी मैं सारे देश वासियों नूं लख लख वधाई दिंदा और आस करदा कि आने वाला नवा साल जिहड़ा तुहाडियां जिंदगियां दे विच खुशियां और खेड़े लैके आएगा। आमीन। अज दा दिन बहुत खुशियां भरिया है जो असी परमेश्वर दे जन्मदिन दी खुशियां दे नाल एक शोभा यात्रा कढ रहे हाँ और ये संदेश है कि प्रभु यीशु मसीह का जन्मदिन असी सैलीब्रेट कर रहे हैं। युवा वैष्णो दल वालों 29वां सालाना विशाल जागरण मंगलवार मिति 20 दिसंबर रात 9 बजे मेन बाजार गुरु नानक नगर मजीठा रोड विखे समूह इलाका निवासियों के सहयोग नाल बड़ी धूमधाम नाल करवाया जा रहा है। श्री श्री 1008 महंत अनंतदास जी महाराज वालों
ज्योति प्रजंट की जाएगी। यह जानकारी युवा वैष्णो दल के प्रधान समाज सेवक विनोद शर्मा वालों दी गई। इस मौके गायक लविशलव वालों महामाई जी दियां पेटा का गुणगान किया जाएगा। इस मौके अपील की गई कि संगतां वड्डी गिनती विच पहुंच के महामाई जी का आशीर्वाद प्राप्त करन। मां भगवती जागरण सभा वालों गोकल विहार विखे भगवती जागरण प्रधान धर्मेंद्र हैपी की अगुवाई हेठ होए जागरण विच प्रसिद्ध जागरण मंडलिया ने भगवती गुणगान किया। इस मौके टिंकू शर्मा, नरेश कुमार, कस्तूरी लाल, सत्या नारायण पांडे और संजय राणा समेत कई लोग मौजूद सन। आखिर विच मुख खबरां एक बार फिर तो। पंजाब सरकार पंजाब रोडवेज पनबस कॉन्ट्रैक्टर वर्कर यूनियन दी मंगा छेती तो छेती पूरियां करे, आख्या साबका मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया ने। नगर निगम दे मेयर करमजीत सिंह रिंटू ने कीता विकास कार्यां दा शुभारंभ। साबका उप मुख्यमंत्री ओम प्रकाश सोनी ने अमृतसर बार एसोसिएशन दे नवे बने प्रधान प्रदीप सैनी नु कीता सम्मानित। एसन आज दियां खबरां, असी अगले बुलेटिन विच फेर मिलांगे। हुन मैनू दो इजाजत, धन्यवाद।